أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء، حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من الله عليهم من بيننا، أليس الله بأعلم بالشاكرين. وما جاهد فإنما يجاهد لنفسه، إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान निहायत रहम वाला है। उन लोगों को अपने से दूर ना हटाएं, ऐ नबी उन लोगों को अपने से दूर ना हटाएं जो सुबह शाम अपने परवरदिगार की इबादत करते हैं, खास उसी के लिए रजामंदी चाहते हैं। उनके हिसाब से आपके जिम्मे कुछ नहीं और ना आपके हिसाब से कुछ उनके जिम्मे है। सो अगर आप उन्हें अपने से दूर हटाएंगे तो आप जुल्म करने वालों में से हो जाएंगे। इसी तरह हमने बाज लोगों को दूसरे के जरिए आजमाइश में डाल रखा है ताकि ये लोग कहा करें कि क्या ये लोग हैं हम सब में से उन पर अल्लाह ने फजल किया है, क्या ये बात नहीं है कि अल्लाह शुक्र गुजारों को खूब जानता है। और हर एक कोशिश करने वाला अपने ही भले की कोशिश करता है। वैसे तो तमाम जहान वालों से अल्लाह बेनियाज है, और जो लोग ईमान लाए इन्होंने नेक अमल किए हम इनके तमाम गुनाहों को इनसे दूर कर देंगे और उन्हें उनके नेक अमाल के बदले बेहतरीन बदला देंगे। हमने इंसान को अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने की नसीहत की है, हाँ अगर वो ये कोशिश करें कि आप मेरे साथ उसे शरीक कर लें जिसका आपको इल्म नहीं, तो उनका कहना ना मानिए, तुम सबका लौटना मेरी ही तरफ है और फिर मैं उस चीज से जो तुम करते थे खबरदार तुम्हें खबरदार कर दूंगा। और जिन लोगों ने ईमान कबूल किया नेक काम किए उन्हें हम अपने बंदों में शुमार कर लेंगे। सुभान अल्लाह।
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز ماؤں، پیاری بہنوں، پیاری بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ، اصحاب النبی کے اس سیریز کو ہم جاری رکھتے ہوئے آج جو صحابہ کا ہم تذکرہ پڑھنے جا رہے ہیں وہ ہے طلحہ بن عبید اللہ اور سعد بن ابی وقاص. سیدنا سعد بن ابی وقاص اور سیدنا طلحہ بن عبید اللہ، یہ وہ نفوس ہیں میری بہنوں، سبحان اللہ، یہ وہ شخصیات ہیں جن کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے آیتیں، ان کے ضمن میں آیتیں نازل کی، ان کے اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل کی، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل کی جو آج ہم سب کے لیے، حتیٰ کہ قیامت تک کے لیے لوگوں کے لیے نمونۂ عمل ہیں یہ صحابہ کی زندگیاں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے جو احکامات نازل کیے، ان کے واقعات کی وجہ سے، ان کی زندگیوں میں رونما ہونے والے واقعات کی وجہ سے، ان کے ایمان افروز واقعات کی وجہ سے جو آیتیں ہمیں اللہ پاک نے دی ہیں، وہ سبحان اللہ تا قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے، جو لوگ اسلام قبول کریں گے یا جو اسلام میں ہیں، ان تمام کے لیے اس میں عمدہ عمدہ نصیحتیں ہیں. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے پیارے نفوس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو جڑے ہوئے تھے، ایسے پیارے شخصیات جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، ان کے واقعات کو اللہ نے ہمیں پڑھنے کی توفیق دی. اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کا شکر ادا کریں میری بہنوں کہ اللہ نے ان کو، ان زندگیوں کو سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا کی. ورنہ تو ایسے سووں ہزاروں لوگ ہیں، سووں ہزاروں میں نہیں کہوں گی، یعنی ہماری لنک تو جس تک پہنچتی ہے وہ تو ہزاروں لوگ تک پہنچتی ہے، لیکن اللہ نے ہمیں اور آپ کو سنا، ہمیں اور سوری سنا نہیں چنا، ہمیں اور آپ کو چنا. کس لیے، کس لیے چنا؟ کیونکہ ہم یہ پیارے تذکرے کو پڑھ کر، ان کی زندگیوں کو پڑھ کر، اس میں سے نصیحتیں اخذ کریں اور اس پر عمل پیرا ہو، ان باتوں پر جو صحابہ کرام کیا کرتے تھے، صحابہ کرام کے ایمان افروز واقعات ہمارے ایمان میں اور بڑھوتی کریں. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں موقع نصیب فرمایا اس کا شکر ادا کرتے ہوئے دعا کریں گے اللہ پاک سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی زندگیاں، ایسی ان کی جیسی یعنی کیفیات جو تھی ایمان کی، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نصیب کر دے. اللہم آمین یا رب. تو میری بہنوں، بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہم صحابہ کرام کے واقعات پڑھ رہے ہیں. بہت یعنی زبردست اپورچونیٹی اللہ نے ہمیں دیا ہے، چن لیا ہے اللہ نے ہمیں ان کے واقعات کو سمجھنے کے لیے، ان کی زندگیوں کو سمجھنے کے لیے چنا ہے. تو انشاءاللہ یہ خیر کے ساتھ ہم اس درس کا سلسلہ سٹارٹ کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو پیارے نفوس کا تذکرہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی وہ ہے طلحہ بن عبید اللہ اور سیدنا سعد بن ابی وقاص. سیدنا طلحہ بن عبید اللہ اور سیدنا سعد بن ابی وقاص. تو انشاءاللہ پہلے طلحہ بن عبید اللہ کے فضائل دیکھتے ہیں. اچھا، پہلے تو یہ بولو کہ طلحہ کون تھے. طلحہ رضی اللہ عنہ میری بہنوں، طلحہ بن عبید اللہ ان کے دادا، طلحہ بن عبید اللہ کے دادا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دادا دونوں سگے بھائی تھے. دیکھیے رشتہ کیسا ہے. طلحہ رضی اللہ عنہ کی کنیت جو تھی ابو محمد تھی، اور ان کا جو رشتہ تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ وہ یہ تھا کہ طلحہ بن عبید اللہ کے دادا عثمان بن عمرو اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دادا عامر بن عمرو، یہ دونوں سگے بھائی تھے. تو یہ ابو بکر صدیق کے رشتہ دار ہوئے، اور انہوں نے جب ایک مرتبہ کیا ہوا تھا ان کے اسلام لانے کے واقعے میں، یہ آتا ہے کہ جب وہ کیا کہتے ہیں کہ ملک شام گئے تھے. کہاں گئے تھے؟ ملک شام گئے تھے، بصرہ جو ہے، جو اس وقت بصرہ کہلاتا تھا، تو وہ ملک شام بہت بڑا تھا. تو وہاں کیوں گئے تھے؟ تجارت کے غرض سے گئے تھے. ہوتا تھا نا یہاں سے یعنی مکے سے لوگ تجارت کا سامان لے کے ملک شام کو جاتے تھے نا، تو ویسے ہی طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ اپنا تجارت کا مال لے کر کہاں جاتے ہیں؟ ملک شام جاتے ہیں. تو حدیث میں آتا ہے، حاکم کی حدیث ہے، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ سے ہی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں بصرہ گیا، شام کی منڈی میں تجارت کی غرض سے گیا. وہاں ایک راہب نے اپنے عبادت خانے میں یہ اعلان وہ کر رہا تھا. میں نے دیکھا ایک راہب ایک اعلان کر رہا تھا اپنے عبادت خانے میں سے. کیا اعلان کر رہا تھا؟ منڈی میں آنے والے لوگوں سے پوچھو ان میں سے کوئی مکے سے بھی آیا ہے. کیا اعلان کر رہا تھا؟
कह रहा था, ये मंडी में, ये तिजारत के यानी ये बाजार में जो लोग आए हैं अलग अलग ममालिक से, उसमें से कोई मक्के में से मक्के से आया क्या? अगर कोई मक्के से आया है तो वो मुझसे आकर मिले। तो तलहा रज़ी अल्लाह ने कहा, मैं आया हूँ मक्के से। तो ठीक है, राहिब ने पूछा, क्या वहां अहमद नबी जाहिर हो चुके? क्या कहा उस राहिब ने, क्या वहां अहमद नबी जाहिर हो चुके? तो मैंने ताज्जुब से पूछा, अहमद कौन? तो राहिब ने कहा, उस शख्स का नाम अहमद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुतल्लिब होगा, और यही उनके जहूर का वक्त है। यानी सुबहान अल्लाह, पिछली किताबों में जिक्र था ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस किए जाएंगे, उस वक्त ये हालात होंगे, ऐसे होगा ऐसे होगा। तो वो जो पेशन गोइयां उनकी किताबों में थी, तो वो पढ़ के वो बोल रहा था कि अभी ये तो वक्त है, पेशन गोई जो की गई थी इन किताबों में, तौरात में, इंजील में, तो वो तो उस हिसाब से, तो पेशन गोई के हिसाब से तो यही वो वक्त है, तो अब तो आ जाना चाहिए था मक्के में अहमद। वहां पर यानी इंजील में जो लिखा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद लिखा है, अहमद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब। अहमद और मोहम्मद एक ही माना है, अहमद और मोहम्मद एक ही माना है। तो बोल वो कहता है कि अहमद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब, तो जहूर का वक्त तो यही है, और वो कहता है कि वो आखिरी नबी होंगे, मक्के में जाहिर होंगे और खजूरों वाली पथरीली बंजर जमीन की तरफ हिजरत करेंगे। देखिए, ये भी लिखा है, ये भी लिखा है इंजील में कि मक्के में वो अपनी नबुवत का इजहार करेंगे, अपनी बैसत, उनकी बैसत मक्के में होगी, और फिर वो खजूरों वाली पथरीली बंजर जमीन की तरफ हिजरत करेंगे, यानी जब खजूरों के अलावा कुछ भी नहीं पिकता वहां पर मदीने में, तो खजूरों वाली जमीन की तरफ हिजरत करेंगे, ये भी कहा उसने। लिहाजा तुम वापस जाकर फौरन उनकी खिदमत में हाजिर होना। क्या कहा तलहा से, कि तुम जब तक वो इस्लाम नहीं लाए थे अभी, वो राहिब बोला कि देखो एक है शख्स, उसने नबुवत का दावा किया, तुम जाओ और जाते ही उनकी खिदमत में हाजिर होना। तो तलहा रजलन कहते हैं, यह हदीस सुना रही मैं आप, तलहा रजलन कहते हैं, राहिब ने जो बात कही थी वो मेरे दिल में बैठ गई। यानी अरे, कोई मुल्के शाम में आया हूँ इतनी दूर, और वो कह रहा है तुम्हारे मक्के में एक ऐसा शख्स है जिसने नबुवत का दावा किया, फौरी उसके पास चले जाओ। तो बोले कि क्या बात है, मतलब मेरे मुल्क के बारे में वो मुझसे कह रहा है, और ये मतलब पूरी पेशन गोई भी दे रहा है, वो नबूवत का दावा करेंगे, फिर वो मक्के से मदीना हिजरत करेंगे। तो बोले कि कौन आखिर की क्या बात है, दिल में बैठ गई थी उनकी। तलहा रजन कहते हैं कि वो मेरे दिल में बैठ गई, मैं जल्दी जल्दी शाम से रवाना हुआ और मक्का पहुंचा। लोगों से पूछा, क्या कोई नया वाकया पेश आया है मक्के में मेरी गैर मौजूदगी में, मतलब मैं नहीं था ना, तो कोई नया वाकया पेश आया क्या कुछ? तो लोगों ने कहा, हाँ, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अमीन ने नबुवत का दावा किया है। आपका लकब अमीन था ना, मक्के वालों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लकब क्या दिया था, अमीन। तो कहते हैं लोग कि वो जो अमीन है ना, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जो अमीन है, उसने नबुवत का दावा किया है बोले, और इब्ने कहाफा ने उसकी पैरवी की है। इब्ने कहाफा कौन है, कहाफा कौन थे, हमने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के बयान में पढ़ा था ना कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद का नाम कहाफा था। और अब उस लिहाज से इब्ने कहाफा यानी कहाफा का बेटा यानी अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु, और इब्ने कहाफा ने उसकी पैरवी की है। लोग कहने लगे कि इब्ने कहाफा ने उसकी पैरवी की है। मैं वहां से निकला और सीधे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आया और पूछा। तलहा बिन उबैदुल्लाह कहते हैं कि मैं सीधा अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आया और पूछा, क्या आपने उस आदमी यानी मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की पैरवी की है? तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हाँ, तुम भी चलो उनकी खिदमत में हाजिरी दो और उनकी पैरवी करो, बेशक वो हक बात की दावत देते हैं। तो तलहा रज़ियल्लाहु ने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को राहिब की बातें बताई, कहा कि देखो मैं शाम गया था तो वो राहिब भी यही बता रहा था। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु को लेकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अकदस में हाजिर हुए, और तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु इस्लाम ले आए। तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राहिब की बातें जब बताई तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मसरूर हुए, बहुत खुश हुए, बोले कि देखो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मेरा जिक्र पिछली किताबों में भी रखा, सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जानकर खुश हुए। मेरी बहनों, जब ये इस्लाम कबूल कर लेते हैं तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु, तो देखिए जैसा दूसरों के ऊपर भी जैसे जुल्म सितम का सिलसिला शुरू हुआ था, इनके ऊपर भी शुरू होता है। और ये तो नौफल बिन खवैलत था एक शख्स, वो क्या करता है, तलहा बिन उबैदुल्ला को और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को दोनों को एक रस्सी में बांध देता है, दोनों को एक ही रस्सी में सख्ती से बांध देता है और उन दोनों को सजा देता है।
और ये नौफल बिन खवैलद खुराइश का एक सख्त तरीन मशहूर सरदार था। अब ये तो देखिए बनू तैम के लोग, यानी मतलब ये कि उनके खानदान के लोग, यानी तलहा बिन उबैदुल्लाह भी बनू तैम से थे और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु दोनों भी बनू तैम से थे, लेकिन वो लोग कोई आके उनको कुछ नहीं बोल सकते थे, क्योंकि ये जो था ना नौफल बिन खवैलद जो कुरैश का सख्तरीन सरदार था, तो ये इतना स्ट्रांग था कि दोनों को बन के वो सता रहा था, तो आकर कोई छुड़ाने के लिए यानी मुश्किल पेश आती थी दूसरे सरदारों, फिर सब मिलके आके मतलब बोलने के बाद वो थोड़ा यानी मतलब ये कि अपने आप को कंट्रोल करता था। तो बहरहाल ये कि तलहा बिन उबैदुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु भी इस्लाम लाने के जुर्म में मुसीबतें सही, अजियतें सही और तकालीफ उठाए। मेरी बहनों, गजवे उहद जब पेश आया था, हिजरत करके गए मक्के मक्के से मदीना, और जब उहद में ये हुआ कि तलहा बिन उबैदुल्लाह रदिल्ला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करने के लिए तन्हा, यानी आपका डिफेंस में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने में, यानी गजवे उहद में बहुत टफ कंडीशन हो गया था ना, तो आपको डिफेंड करने के लिए 11, एक साथ के 11 मुशरिकों का मुकाबला किया, 11 लोग आपको घेर लिए थे, तो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उनको वो 11 लोगों को हमला करने नहीं दिया और बीच में आ गए और इन 11 लोगों से लड़े। हदीस आती है, सुनिए, नसाई की हदीस है कि जाबिर बिन अब्दुल्ला रदील कहते हैं गजवे उहद के रोज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 अंसारियों के साथ अलग थलग रह गए थे, इनमें तलहा बिन उबैदुल्लाह भी शामिल थे। मुशरिकों ने उन सब का घेराव कर लिया। आपने मुशरिकों की तरफ पलटते हुए फरमाया, इन लोगों से कौन निपटेगा? तो तलहा रज़ियल्लाहु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं या रसूल अल्लाह। क्या कहते हैं? मन लिल कौम, कौन कौन आएगा इस कौम से लड़ने के लिए? तो फ़क़ाल तलहा, तलहा रज़ियल्लाहु कहते हैं अना अना वखातला अना फखातला, मैं, कहते हैं कि मैं लड़ूंगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आगे बढ़ते हैं और इस कदर यानी फुर्ती के साथ तलहा रज़ियल्लाहु तन्हा 11 आदमियों के साथ खिताल करते हैं, हत्ता कि आपके हाथ पे मुशरिकों की तलवारों से ऐसी जरब लगी कि तारीख में आता है, हदीस में आता है नसाई की, कि तलहा रज़ियल्लाहु के हाथ की उंगलियां कट गईं और उनके मुंह से स की आवाज निकली, यानी जब एकदम उंगलियां तलवार से कट गई तो एकदम जो आवाज आती ना इंसान के मतलब जुबान से जो निकलती, तो सी की आवाज निकली। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हिस की आवाज निकलती है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ए तलहा, अगर तुम उस वक्त बिस्मिल्लाह कह लेते ना, वो मार पड़ती, तुम उंगलियां कटती, तुम बिस्मिल्लाह कह लेते, तो फरिश्ते तुझे ऊपर उठा लेते, हत्ता के लोग भी देखते। अल्लाह अकबर, यानी उस वक्त में भी तरबियत हो रही, देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त में भी तरबियत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम होता ना अक्सर हमारे पास, तो यानी कुछ मार लग गया, कुछ हो गया, तो अरे ऐसा कैसा हो गया, ये हो गया, वो हो गया, फला फला, ना अल्लाह का नाम लेते हैं ना बिस्मिल्ला पढ़ते हैं, बस ये वो पुकारे करते हैं, हो गया ऐसा कैसा हो गया, फला हो गया। ये देखिए नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब, नबी के जो हम तस्करे पढ़ रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के जो तस्करे पढ़ रहे हैं, उसमें हमें एक एक लफ्ज में नसीहत मिलती। मेरी बहन, गौर से सुने, लोगों तक पहुंचाए इंशाल्लाह, गौर से सुने, लोगों तक पहुंचाए, खुद अमल करें इंशाल्लाह। देखिए कैसे, यानी मतलब ये कि जब हम कोई भी नुकसान पहुंचे, कोई भी तकलीफ हो, फौरी बिस्मिल्ला कह दें, अल्लाह का नाम ले लें वहां पर, तो अल्लाह ताला आपको उस तकलीफ का इजाला करेगा आपके लिए। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तलहा बिन उबैदुल्लाह रदिल्लाहु अन्हु से, ए तलहा, अगर तुम, अच्छा वो भी सख्तरीन मौका है, कर रही, यानी मतलब ये कि जिहाद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में ही कर रहे हैं, उसमें भी कोई तकलीफ पहुंच रही है, तो फौरी अल्लाह को याद करें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अगर ए तलहा, अगर तुम बिस्मिल्लाह कहते तो फरिश्ते तुझे ऊपर उठा लेते और लोग तुझे देखते। इसके बाद अल्लाह ताला ने मुशरिकों को नाकाम करके फेर दिया था वहां से, जंग के मैदान से। ये नसाई की रिवायत। आगे आता है, गजवे उहद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करते हुए तलहा बिन उबैदुल्लाह के हाथ की जो पांचों उंगलियां कट गई थी, उसकी वजह से मेरी बहनों उनका हाथ शल हो गया था। जो पांचों उंगलियां कट गई थी ना, तो उसकी वजह से शल हो गया था। ये भी बुखारी की रिवायत है। खैस बिन अबू हाजिम रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं
कि मैंने तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह का वो मुबारक हाथ देखा जिससे इन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान बचाई थी, वो शल हो चुका था। अल्लाह अकबर। मेरी बहनों, आज हमें हदीस की किताब बस उठाकर पढ़नी है। आज हमारे हाथ हाथ शल नहीं हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिफा में आज देखिए सहाबा ने वो कारनामा किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिफा में अपने हाथ छल करवा लिया, अपने हाथों की उंगलियां कटा ली, गर्दनें कटा ली, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करते रहे, आपका डिफेंस करते रहे। आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बातें उठ रही हैं और हमारी बदबख्ती कि हम उठकर उसका जवाब देने के काबिल भी नहीं है। आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और हुर्मत पर लोग उंगलियां उठा रहे हैं, तो आज हम जवाब देने के भी काबिल नहीं है क्योंकि हमारे पास इल्म नहीं है। मेरी बहनों, सहाबा ने जो कुर्बानियां दी हैं, सहाबा ने जो कुर्बानियां दी हैं उसको मद्देनजर रखिए, उसको अपने आगे रखिए, उस हिसाब से अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाइए कि सहाबा ने तो इतना कुछ किया था, मैं क्या कर रही हूँ? अल्लाह मुझसे भी सवाल करेगा। तुम भी उम्मत मोहम्मदिया हो, ये भी उम्मत मोहम्मदिया में से थे, इन्होंने क्या किया, तुमने क्या किया, ये सवाल हमसे जरूर होगा। हम आए दिन देखते हैं बिदात और खराफात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गैर गलत बातें उठाई जाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर ये करें, मौत पर ये करें, फलां करें, ये करें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी तरीका था, वो भी तरीका था। कितनी बिदात हमने राजे कर ली है, कितनी बिदात हमने रिवाज दे दी है, तो इन बिदात को मिटाना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये इल्जाम है कि ये कहना कि नबी का ये भी तरीका था, वो भी तरीका था, वो भी तरीका था, तो ये नबी के ऊपर जो लगे इल्जाम को हटाना मेरा और आपका काम है। अल्लाह हमसे कयामत में सवाल करेगा, मेरी बहनों मत भूलें आप लोग, अल्लाह सवाल करेगा कि तुमने क्या किया, सहाबा ने तो ये किया था, सहाबा की मिसालें हमारे सामने रख दी जाएंगी। आज अगर हम इल्म हासिल नहीं करती, सहाबा के बारे में मालूमात नहीं करती, तो एक दिन आएगा कि अल्लाह ताला वो बातें बतलाएगा जो हशर के मैदान में हम ठहरे ठहरे होंगे, तो वो सहाबा को बता के अल्लाह ताला ये बताएगा कि इन्होंने तो इसने तो उंगलियां अपनी शल कर ली, इसने तो गर्दन उड़ा दी, इसने तो अपने वालिद का कत्ल कर दिया, इसने अपने भाई को मार दिया। अरे ऐसे कितने वाकयात भरे पड़े हैं कि इन्होंने अपने दिलों पर, अपने दिलों को बर्दाश्त किया, अपनी जानों के नजराने पेश किए। आज क्या हम वक्त नहीं दे सकते? इतने गए गुजरे होके कि हम वक्त नहीं दे सकते, फिर हम नबी की उम्मत ही हैं और हम कहते भी हैं कि नबी से हम मोहब्बत रखते हैं, दीन इस्लाम से हमारी मोहब्बत है। तो मेरी बहनों ये याद रखिए, तलहा बिन उबैदुल्लाह का ये वाकया जो आज हम पढ़ रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा में, आपको डिफेंस करने में, आपको बचाने में, मुशरिकीन से बचाने में आपने 11 मुशरिकों का एक साथ मुकाबला किया और उंगलियां कट गई और उसकी वजह से हाथ पूरा शल हो गया था। छल हो गया था मतलब पूरा सुन्न पड़ गया था, हाथ तमाम पूरा उनका सुन्न था, एक हाथ पूरा। तो मेरी बहनों, वो भी इंसान थे, हम भी इंसान हैं। तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह भी इंसान थे और हम भी इंसान हैं। अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिफा में, इस्लाम को कायम करने में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में उन्होंने जब इतना बड़ा कारनामा किया, तो फिर हमें बदरजे ऊला ये तमाम चीजों को देखकर हम अमन अमान में हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का एहसान माने और अल्लाह के दीन को सरबुलंदी के लिए, उसके दीन की सरबुलंदी के लिए उठ खड़े हो मेरी बहनों। कबल इसके कि वो वक्त आए जब हमारी सांस उखड़ जाएगी, तो अल्लाह हमसे जरूर सवाल करेगा कि तुम ये सहाबा ने तो ये किया था, तुमने क्या किया। अल्लाह मुस्तान। और भी कई बातें हैं, जैसे गजवे उहद के में एक मौके पर सिर्फ ऐसा हो गया था कि दो ही जानिसार सहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बाकी रह गए थे। उस वक्त तलहा बिन उबैदुल्लाह ने बेमिसाल जुरत की और मुसलसिल तीरंदाजी करके मुशरिकीन के हमलों को रोकते रहे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाते रहे। इनमें से जो मतलब सिर्फ दो तीन रह गए थे ना, दो जानिसार रह गए थे, उसमें से तलहा बिन उबैदुल्लाह भी थे रदी अल्लाह। बुखारी की हदीस आती है, क्या वो उस्मान कहते हैं, बाज गजवात में तो ऐसा भी हो गया था जैसे कि गजवे उहद में, कि जिनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिस्सा लिया था और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई मुजाहिद बाकी ना रहा था सिवाय तलहा और साद के। सुभान अल्लाह। तो दो सहाबी, तलहा रदी अल्लाह और साद बिन अबी वकास, जो जिसका आज तस्करा हम पढ़ रहे हैं। तो अबू उस्मान रदी अल्लाह कहते हैं कि मैंने ये चीज देखी कि गजवे उहद में बस ये दोनों लोग रह गए थे,
यानी मतलब ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डिफेंड डिफेंड करते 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 सब तत्तर बत्तर हो गए थे ना सब, तो कोई साहबा इधर कोई साहबा उधर कोई साहबा इधर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो ठहरे हुए थे वो खुश नसीब तलहा और साद थे, बोले तलहा बिन उबैदुल्लाह रदिल्लाहु अन्हु और साद बिन अबी वक़ास रदिल्लाहु अन्हु। तो ये खुश नसीब सहाबा है मेरी बहनों, जिनको मौका दिया अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान बचाने का, आपकी दिफा करने का, मुशरिकीन को मुशरिकीन के हमलों को रोकने का। हम ये नहीं समझे कि जब उनको मौका था कर लिया, अब हमें क्या है, अब हमें भी है मौका, हमें मौका है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा करने का, हमें मौका है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लगे हुए इल्जामात को हटाने का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो बातें बनाई जाती हैं और बिदातें की जाती है और कहा जाता है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था, नबी नऊज़ु बिल्ला, आप कुरान और हदीस का इल्म हासिल करें, ये सही इल्म लोगों को पहुंचाना, ये सब में बड़ा मुजाहिदा है आपके लिए मेरे लिए, ये करें हम इंशाल्लाह। क्योंकि सुबहान अल्लाह, ये जब इंसान अपनी जान सारी की सबूत पेश करता है, अपना अपना माल, अपनी जान, अपनी अपना वक्त, अपनी सलाहियतें जब अल्लाह और उसके रसूल के लिए लगा देता है, दीन इस्लाम के लिए लगा देता है, तो उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान मुबारक से जन्नत की बशारत दी है। सुन लीजिए तर्मिजी की एक हदीस कि जुबैर रजी अल्लाह कहते हैं, गजवे उहद के रोज रसूल सल्लम दो जिरे पहने हुए थे और जिस्म भी बड़ा भारी था, एक चट्टान पर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे लेकिन ना चढ़ नहीं सक रहे थे, तो तलहा रज़िला ने नीचे बैठकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके कंधों पर सवार कर लिया और वो यूं चट्टान के ऊपर चढ़े। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलहा पर जन्नत वाजिब हो गई, आप बहुत जख्मी थे, बहुत जख्मी थे, चलना नहीं आ रहा था आपको, तो तलहा रज़िला ने अपने कंधों पर उठा लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और ऊपर चढ़े। तो मेरी बहनों, क्या खुश नसीब सहाबा थे ना, क्या खुश नसीब सहाबा थे, उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करने का ये मौका मिला था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी कि तलहा पर जन्नत वाजिब हो गई। क्या कहा, औजब तलहा, वाजिब कर लिया तलहा ने अपने ऊपर जन्नत। सुबहान अल्लाह, तिर्मिज़ी की हदीस है मेरी बहनों। तो आज हम ऐसे कारनामे करें, आज हम ऐसी कोशिशें करें कि इंशाल्लाह जन्नत के हम भी हकदार बन जाएं, ऐसे आमाल हम करें कि अल्लाह ताला हमें भी जन्नत का हकदार बना दे। अल्लाहुम्म आमीन या रब। तलहा बिन उबैदुल्लाह रदिअल्लाहु अन्हु वो सहाबी थे मेरी बहनों जो गजवे उहद में नेजे तलवार और तीर के उनको 30 से भी ज्यादा जख्म आए थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वफा किया उन्होंने और हक अदा किया अल्लाह और उसके रसूल का। तिर्मिजी की और एक हदीस आती है, तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से ही रिवायत है कि सहाबा कराम ने एक कम इल्म देहाती से कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो, जिस शख्स ने अपनी नजर पूरी की वो कौन है, जिस शख्स ने अपनी नजर पूरी की वो कौन है। तो वो शख्स जाता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और सवाल करता है देहाती। देखिए ये लोग भी कर सकते थे सहाबा, लेकिन हदीस में आता है, तिर्मिजी की हदीस है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब और रुआब की वजह से सहाबा कराम खुद सवाल करने की जुरात नहीं करते थे, लिहाजा देहाती ने पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवज्जो ना फरमाई, देहाती ने दोबारा पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी तवज्जो ना फरमाई, देहाती ने तीसरी मरतबा पूछा, क्या पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, जिस शख्स ने अपनी नजर पूरी की वो कौन है। इसके बाद क्या हुआ, तीसरी मरतबा भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ जवाब नहीं दिया, इतने में मस्जिद के दरवाजे से मैं दाखिल हुआ। तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु खुद कहते हैं कि मस्जिद के दरवाजे से मैं दाखिल हुआ और मैं सब्ज रंग के कपड़े पहने हुआ था, ग्रीन सब्ज रंग के कपड़े पहने हुए था। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देखा तो फरमाया, नजर पूरी करने वाले के बारे में सवाल करने वाला कहाँ है, यानी कोई शख्स था ना जो सवाल कर रहा था कि नजर पूरी करने वाला कौन है, नजर पूरी करने वाला कौन, उसको बुलाओ बोलते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो देहाती ने अर्ज किया, मैं हूं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये शख्स है जिसने अपनी नजर पूरी की, ये भी तिर्मिजी की हदीस है, ये शख्स है। तो क्या हुआ था मेरी बहनों, आइए आपको तफसीलात बताऊं। सूरह अहज़ाब की जो आयत है, आयत नंबर 23, मिनल मोमिनीन रिजालुन सदकू मा आहदुल्लाह अलैहि فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا। क्या है आयत का मतलब, तर्जमा क्या है, मिन अल मोमिन रिजाल, मोमिनों में कुछ ऐसे लोग हैं, ऐसे आदमी हैं जो सदकू मा वादहू मा आहदू, सदकू मा आहदुल्लाह, यानी जिन्होंने अपनी नजर पूरी कर दी,
और कुछ हैं जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान करने के इंतजार में वो हैं, और इन्होंने अपने इरादे में कोई तब्दीली नहीं की। सुभान अल्लाह, यानी ये आयत भी उन्हीं के जिम्मन में नाजिल हुई, और खासकर तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु के जिम्मन में ये आयत नाजिल हुई। क्या फरमा रहे हैं अल्लाह ताला, गौर से सुनिए, दोबारा पढ़ी हूँ आयत का तर्जुमा सूरह अहज़ाब आयत नंबर 23 का, कि मोमिनों में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने अपनी नजर पूरी कर दी, यानी जो नीयत की थी उन्होंने, जो नजर मानी थी कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करूंगा, मैं डिफेंड करूंगा, हत्ता कि मुझे कुछ भी हो जाए, उंगलियां कट जाए, हाथ छल हो जाए, लेकिन मैं बराबर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करूंगा, उनके मतलब उनकी जान की हिफाजत मेरे लिए जिम्मे है, और ये कहकर मुशरिकों से लड़ भिड़ गए। तो अल्लाह ताला ने कुरान की आयत नाजिल की कि लोगों मोमिनों में से कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने अपनी नजर पूरी कर दी, और कुछ ऐसे हैं जो अपनी जानें कुर्बान करने के इंतजार में हैं, यानी वो मतलब ठान के रखे हुए हैं कि हम कैसा भी वक्त आ जाए नबी सल्लम की मदद करेंगे, नबी सल्लम की मदद करेंगे, नबी सल्लम की हिफाजत करेंगे, दीन इस्लाम को कायम करके रहेंगे। ये जज्बा उनके अंदर है, और अपने जानों की नजराने पेश करने के लिए अल्लाह ताला बता रहे हैं कि वो तैयार हैं, और इन्होंने अपने इरादे में कोई तब्दीली नहीं की। यानी जो इरादा मजबूत हमारा क्या होता, हम अरे भाई ऐसा था, सुभान अल्लाह, हम ये कर लेंगे, फला कर लेंगे, फला कर लेंगे, थोड़े दिन के बाद वो चीज भस हो जाती है। थोड़े दिन के बाद क्या होता वो चीज, तो चली जाती है, यानी मतलब एक जज्बा क्या होता, ठंडा पड़ जाता। अब जैसे दर्स सुन रही है, सुभान अल्लाह, दर्स सुन रही है, जज्बा आता है, अरे ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे, फला करेंगे, दर्स खत्म हुआ, उसके बाद जब दुनिया में लगे, हाँ वो था जज्बा, धीमा पड़ गया। मेरी बहनों, हमारा जज्बा सोडे के उस उबाल की तरह नहीं होना चाहिए जो बस करके आता है, बस करके अंदर चले जाता है, नहीं। इंशाल्लाह आज ये जज्बा जो हमारे अंदर उठ रहा है कि इंशाल्लाह हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जैसा अमल करे थे वैसा अमल करने की कोशिश करेंगे, और जरूर करेंगे, और इसके ऊपर इस्तेकामत अल्लाह हमें दे, दुआ करें, इस्तेकामत दे, अल्लाह अल्लाह से दुआ करें। क्योंकि अल्लाह अल्लाह ताला सहाबा के बारे में फरमाते हैं कि वमा बद्दिलू तब्दीला, तुम इनके इरादों में तब्दीली नहीं पाओगे। तो ये आयत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में नाजिल हुई। ये आयत किसके बारे में नाजिल हुई, तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में, और गजवे उहद में यानी तलहा रजन के सरफरोशी को अबू बकर सिद्दीक रजन खिराज तहसीन देकर कहते हैं कि आयशा रजन फरमाती है कि अबू बकर सिद्दीक रजन के सामने जब भी गजवे उहद का जिक्र होता तो वो फरमाते, वो दिन तो सारे का सारा तलहा का था। यानी इतने जबरदस्त उन्होंने कारनामे अंजाम दिए थे कि कहते हैं कि वो सारे का सारा दिन तलहा का था। और मेरी बहनों, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलहा रजन को, तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु को मुख्तलिफ औकात में अलग अलग अलखाब दिए। जैसे कभी कहा कि तलहा खैर से भरपूर है, यानी भलाई का जरिया बनने वाला है। कभी कब कहा, यह गजवे उहद के दिन, और गजवे तबूक के मौके पर कहा तलहा फयाज है, तलहा तो फयाज, और गजवे हुनैन के दिन में कहा कि तलहा तलहा तल फयाज कहा, कभी गजवे तबूक के वक्त में तलहा तुल फयाज कहा, और गजवे उहद के मौके पर तलहतुल खैर कहा, और गजवे हुनैन के मौके पर तलहा रजिलन के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तलहतुल जवाद, यानी बहुत सखी क्या कहते हैं कि तलहा है बोले, यानी तीन तीन लखब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलग अलग मौकों पर तलहा बिन उबैदुल्लाह रजिलन को दिए। और मेरी बहनों, तलहा रजन की फयाजी, उनकी सखावत इतनी जबरदस्त थी कि तारीख में आता है कि तलहा रजन के अहलिया कहती हैं, उनका नाम था सादी बिन औफ रदियल्लाहु अन्हा, सादी बिन औफ, किसका नाम था ये, तलहा रजन के अहलिया का, तो वो कहती हैं कि तलहा रजन एक मरतबा तशरीफ लाए तो मैंने आपको देखा कि बहुत गमगीन है, दुख में भरे हैं। तो उनकी अहलिया कहती हैं कि क्या बात है जनाब, आप इतने दुखी क्यों हैं? तो तलहा रजलन क्या कहते हैं, मेरी बहनों अपने जहनों में नोट करने वाली बात है, तलहा रजलन कहते हैं कि ऐ मेरी अहलिया, मेरे पास माल बहुत जमा हो गया, माल इतना सारा आ गया मेरे पास, परेशान हूं मैं, क्या करूं, परेशानी हो रही है कि अगर मेरी मौत हो गई तो इतनी इतनी पूरे माल का जवाब कैसे दूंगा मैं। तो मैंने अर्ज किया, यानी उनकी अहलिया कहती है कि मैंने अर्ज किया इसमें परेशानी होने वाली क्या बात है, ठीक है तकसीम कर दीजिए।
तो तलहा रज़ी अल्लाह ने क्या किया, वो सारा माल तकसीम कर दिया, एक दिरहम भी अपने पास बाकी ना रखा। तो तलहा बिन यहिया कहते हैं, मैंने खजांची से पूछा सारा माल मतलब कितना था माल पूछे, तो उन्होंने बताया 4 लाख दिरहम। अल्लाह अकबर, कितना खर्चा किया अल्लाह की राह में, 4 लाख दिरहम। तो मेरी बहनों, ये जज्बा जो इन्फाक फी सबीलिल्लाह का था सहाबा का, इंशाल्लाह उस जज्बे के तहत हम भी अल्लाह के दीन के लिए अपना पैसा लगाएंगी इंशाल्लाह। मुसम्मम इरादा कर ले इंशाल्लाह कि हमारा माल, हमारी दौलत, हमारी जाने इस्लाम के नजराने हैं इंशाल्लाह। आगे मेरी बहनों, काब बिन मालिक की तौबा जब कबूल हुई थी ना, ये बात भी आती है तारीख में कि काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की जब तौबा कबूल हुई थी, हमने पिछले पढ़ा ना, यानी अच्छा नहीं अभी नहीं हुआ, यानी काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु एक सहाबी थे, तो वो सहाबी की तौबा कबूल हुई थी। एक लंबा वाक़ है उनके उनके काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में, जब होगा दर्श जब बताएं, लेकिन बहरहाल उनकी तौबा कबूल हुई थी बड़ी तकलीफों के बाद, बड़ी आजमाइश के बाद। तो जब वो तौबा कबूल हुई थी, तो तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु वाहिद शख्सियत थे जो सहाबा में से उठ के बढ़ के आके तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु से मुसाहिफा करते हैं और उनको मुबारकबाद देते हैं। तो बुखारी की हदीस में आता है कि काब रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि जब मैं मस्जिद में दाखिल हुआ, कबूलियत तौबा की खबर पाकर जब मैं मस्जिद में दाखिल हुआ, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे, लोग आपके गिर्द जमा थे। तलहा बिन उबैदुल्लाह उठे और भाग कर मेरी तरफ आए, मुसाहिफा किया और मुझे मुबारकबाद दी। अल्लाह की कसम, मुहाजिरीन में से किसी और ने मुझे उठकर मुबारकबाद नहीं दी और तलहा का ये एहसान मैं कभी नहीं भूल सकता। यानी ऐसे खुश मिजाज भी थे लोगों के खुशियों में खुश होने वाले। और मेरी बहनों, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलहा बिन उबैदुल्लाह को शहादत की भी बशारत दी थी, आप यानी शहीद हुए। और तलहा बिन उबैदुल्लाह वो शख्सियत है जिनको अशरे मुबशरा में भी शुमार किया जाता है, वो 10 सहाबी जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पे दर पे जन्नत की बशारत दी थी, उसमें तलहा बिन उबैदुल्लाह भी है रज़ियल्लाहु अन्हु। और उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत से कबल जो खिलाफत के लिए हकदार है, जिनके नेम दिए थे उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु, उनमें तलहा बिन उबैदुल्लाह भी शामिल थे। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, इनका तस्करा मुकम्मल हुआ। नेक्स्ट सहाबी का तस्करा हम पढ़ रहे हैं, वो है सैयदना साद बिन अबी वक़ास। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। इंशाल्लाह अब हम तस्करे सहाबा में से जिस सहाबी का जिक्र पढ़ रहे हैं, वो है सैयदना साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु। सैयदना साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु, तो मेरी बहनों, ये वो सहाबी हैं कि उनकी कुनियत अबू इसहाक थी, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा आमिना और साद रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद के चचाजाद बहन थी। यूं साद रज़ियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूजाद भाई लगते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका रिश्ता था, किसका, साद बिन वक़ास का। और ये ऐसे जबरदस्त सहाबी है मेरी बहनों, इनके बारे में जब आप पढ़ेंगे तो आपके आंसू नहीं थमेंगे, आपके आंसू नहीं थमेंगे। ऐसे जलील कद्र सहाबी थे, इनके वाकयात ऐसे जबरदस्त हैं कि तारीख इस्लाम में सुनहरे अल्फाज से वो वाकयात लिखे गए। मेरी बहनों, साद बिन अबी वक़ास इस्लाम लाने वाले तीसरे आदमी थे, और गजवे बदर से लेकर गजवे तबूक तक तमाम गजवात में आप शरीक हुए। और अहद फारूखी में, यानी जब उमर रजन की दौरे हुकूमत थी और उस्मान रजन की दौरे हुकूमत थी, उस वक्त वो गवर्नर के ओहदे पर फायज थे। और साद बिन अबी वक़ास असहाबे शुरा में से भी थे, और आपको पता है होना चाहिए मेरी बहनों, जिस वक्त वो इस्लाम कबूल करे थे बिल्कुल 17 साल की उम्र के थे। कितने थे, 17 साल की उम्र के थे, 17 साल की उम्र के थे। और इस्लाम कबूल करने में वो कहते हैं कि मेरा तीसरा नंबर था, सबसे पहले मैंने अल्लाह की राह में तीर चलाई। और साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि तमाम गजवात में मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक रहा। उमर उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हुम के अहद खिलाफत में गवर्नरी के ओहदे पर वो फायज रहे, और वो शुरा के अरकान भी थे। और मेरी बहनों, इनका एक जबरदस्त वाकया जो मैं आपको सुनाऊं, वाकई में मेरे भी यानी रोंगटे खड़े हो गए ये वाकया पढ़कर। बहुत ही जबरदस्त वाकया है कि साद रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में ये मशहूर था कि वो माँ के बहुत चहेते थे, वो माँ को बहुत चाहते और माँ उनको बहुत चाहती, इतना ज्यादा, इतना ज्यादा कि मक्के में मशहूर थी ये माँ बेटे की मोहब्बत। लोग मिसाल देते थे कि अगर मोहब्बत करना, कोई माँ से अगर बेटा मोहब्बत नहीं करता तो बेटे को वो मिसाल देती थी, देखो देखो साद को, साद बिन अबी वक़ास को देखो कि कैसे वो अपनी माँ से मोहब्बत करते हैं।
और मेरी बहनों बहुत ही फरमाबरदार और बहुत ही मोहब्बत करने वाला ये बेटा, और बहुत ही उनका ख्याल रखने वाला, और बहुत लाड़ प्यार वो माँ भी उनसे करती थी, बेटा भी माँ से बहुत फरमाबरदारी और बहुत मोहब्बत करता था। अब आता है मामला आजमाइश का, अल्लाह मुस्तान। अब आता है मेरी बहनों आजमाइश का मामला। साद बिन वक्कास फरमाते हैं कि जब मैं इस्लाम कबूल कर लिया तो मेरे वालिदैन ने मुझे मजबूर करने लगे, मेरे वालिदैन मुझे मजबूर करने लगे कि तू छोड़ दे इस्लाम को, छोड़ दे, भले इस्लाम को छोड़ दे, अगर तू नहीं छोड़ेगा तो माँ कहती हैं अगर तू मुसलमान बाकी रहा, अगर तूने दीन मोहम्मद की पाबंदी कर ली और तूने पिछले दीन को, हमारा जो चलते आ रहा था, उसको छोड़ दिया, तो माँ कहने लगी कि ऐसा अगर तूने ये दीन, नए दीन पर अमल कर लिया, इस दीन को छोड़कर, पुराने दीन को छोड़कर नए दीन पर अमल कर लिया, तो मैं भूख हड़ताल से मर जाऊंगी। क्या कहती हैं वो फरमा बरदार बेटा जो माँ की खिदमत करता है और माँ की तकलीफ उसे बर्दाश्त नहीं, उस बेटे को कह रही है कि माँ कह रही है कि ऐ बेटा अगर तू इस्लाम को नहीं छोड़ा, पुराने तरीके हमारे जैसे उस पर चल, अगर वो नहीं छोड़ा तो मैं तुझसे वादा करती हूं कि मैं भूख हड़ताल करूंगी और भूखी भूखी रह रह के मर जाऊंगी भले, और इसके बाद लोग तुझे माँ के खातिल से याद दिलाएंगे, याद करेंगे। अल्लाह अकबर, देखिए कैसे जज्बात से खेल रहे हैं, कैसे जज्बात से खेल रहे हैं। साद बिन अबी वक्कास को कह रहे हैं कि तुम अगर मेरी बात नहीं सुने, मेरा बेटा है ना, तू मेरी बात सुनता है ना, मेरी बात सुन, अगर ये बात मेरी नहीं सुना, दीन से नहीं हटा, तो मैं भूख हड़ताल करूंगी और जो मैं मर जाऊंगी, लोग तुझे कहेंगे ये माँ का खातिल है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो आजिजी करने लगे साद बिन अबी वक्कास, अय मां, अय मां, अय मेरी प्यारी माँ, ऐसा ना कर मेरे साथ, ऐसा ना कर, ये जुल्म मेरे साथ ना कर, मैं तुझे अपनी मोहब्बत का वास्ता देता हूँ, मैं तुझे अपनी फरमाबरदारी का वास्ता देता हूँ, मैं अपनी मोहब्बत का वास्ता देता हूँ। तड़प गए, बोले अय मां, मैं ऐसा ऐसा ना कर, ऐसा ना कर, तेरे ये बातों की वजह से तू समझती है कि मैं दीन छोड़ूंगा, मैं नहीं छोड़ सकता माँ, मैं ये दीन नहीं छोड़ सकता, तू मेरे हाल पर रहम कर और ये दीन को मैं नहीं छोड़ सकता, मेहरबानी कर, मेहरबानी कर कि तू मेरे दीन पर मुझे छोड़ दे, मेरे दीन पर कायम रखने के लिए मुझे छोड़ दे, मेहरबानी कर, ऐसे ऐसा सितम मुझ पर ना कर। तो माँ कहती है नहीं, तू जब तक दीन इस्लाम को नहीं छोड़ूंगा मैं खाना पीना बंद कर दूंगी, और करती भी ऐसी है। एक दिन गुजर जाता, एक रात गुजर जाती, और फिर अगला रोज आ जाता, यानी मतलब ये कि 24 घंटे कोई भूखा रह गया तो कैसे निढाल पड़ जाता ना, अब वो निढाल पड़ी हुई माँ को देख भी नहीं सक रही, तकलीफ हो रही है, लेकिन मजाल है कि इस्लाम को छोड़ा, सुभान अल्लाह, मजाल है कि इस्लाम को छोड़ा, नहीं छोड़ा, कहने लगे। अब देखिए तारीख का एक अहम अल्फाज, तारीख के एक अहम सतर, तारीख के अहम सेंटेंसेस सुनिए आप। कहते हैं साथ, कहते हैं अरे माँ तू क्यों नहीं सुनती मेरी बात, तू खा पी ले, खा पी ले, अगर तू भूखी रह के ये समझती है कि मेरी जो मोहब्बत है तेरे लिए वो गालिब आ जाएगी, मैं इस्लाम को छोड़ दूंगा, तो ये तेरी तेरी ये बात गलत है, मैं अब अल्लाह से ऐसी मोहब्बत करने लगा हूं, इस्लाम से मुझे ऐसी मोहब्बत है कि ऐसी 100 माओं को भी मैं कुर्बान कर सकता हूं। अल्लाह अकबर। क्या कहते हैं, ऐ माँ सुन, ऐ माँ सुन, अल्लाह की कसम अगर तेरी 100 जाने भी हो और एक एक करके मेरे सामने वो जान निकलती जाए, तब भी मैं अपना दीन नहीं छोड़ सकता, मर्जी है तेरी, खाना है तो खा या ना खा। तो साद बिन अबी वक्कास खुद कहते हैं कि जब मैंने ऐसी बात कहकर मुंह मोड़ लिया तो जब उसने मेरी बात मान ली और खाना पीना शुरू कर दिया। अल्लाह अकबर। तो देखिए उनकी इस आजमाइश पर, देखिए मेरी बहनों अल्लाह देख रहा है, सातों आसमान से अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख कर कहता है, अल्लाह सुबहान तआला आयतें नाजिल करते हैं, आयतें नाजिल करते हैं कि ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, वल्लदीन आमनू व आमिलु सालिहात, ऐ लोग वो लोग जो ईमान लाए और अमल सालेह किए, लनुकफिरन अनहुम सय्यातिहिम, हम उनके तमाम गुनाहों को मिटा देंगे, और वलनजजियन्नहुम अहसन अल्लजी कानू यामलून, और उन्हें उनके नेक अमाल के बेहतरीन बदले देंगे।
मेरी बहनों, ये ऐसा नेक अमल था कि अर्श इलाही से पैगाम आया कि ईमान वालों से कहो कि तुम्हारी ये कोशिशें रायगा नहीं जाएगी, तुमको बेहतरीन मैं अज्र दूंगा इसका। और आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये आयत तो खास आयत नंबर 8 अनकबूत की साद बिन अभी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए ही नाजिल हुई। फरमाते हैं, फरमाने बारी ताला है, ववस्सैना लिल इंसान, और हमने हर इंसान को ये वसीयत की, बी वालिदैहि हुस्ना, अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। होता ना मेरी बहनों, लोगों ने उन्हें ताने दिए होंगे ना, अरे ये कैसा बेटा है, ये तेरा कैसा दीन है, तू कैसा बेटा है, कैसा दीन है तेरा, ये कि माँ के खिलाफ हो जा रहा, भले माँ के खिलाफ हो जा रहा है तू, माँ बोल रहा कि तुम एक जान नहीं, 100 जान भी तुम्हारे होते और एक एक करके तुम 100 मरतबा में मरती तो भी मैं दीन से नहीं हटता, ये कैसा दीन है तेरा, बोल के माँ की बात नहीं मानता, कहे कहे होंगे ना लोग। तो देखिए अल्लाह ताला उसके जवाब में आयतें नाजिल करते हैं, कहते हैं ववस्सैना लिल्इंसान, हाँ हमने वसीयत की इंसान को, हमने नसीहत की, वसीयत की, वसीना, वसीयत तो बहुत बड़ी है, नसीहत से भी बड़ी बात है वसीयत। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं, हमने बेशक हमने इंसान को ये वसीयत की अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करने का, व इन जाहदा का, और अगर ये कोशिश करें वो लोग, लितुशरिका बी मा लैसा लका बिही इल्म, अगर वो तुझे शिर्क करने का हुक्म दे रहे हैं, फला तुतीउहुमा, तुम इनकी फरमाबरदारी मत करो, साफ सीधा बोल दिया अल्लाह ताला, अगर तुम, बेशक तुम इनकी फरमाबरदारी करना ही करना है, इनकी खिदमत करना है, इनसे मोहब्बत करना, सब करना, अगर अगर इन इन का माना अगर, व इन जाहदा का, अगर ये कोशिश करें तेरे साथ, लितुश्री का कि तू शिर्क करे, बी मा लैसा लका बिही इल्म, कि इसका जिसका तुझे इल्म ही नहीं है, यानी मतलब ये कि ये शिर्क के बारे में कोई दलील ही नहीं है, वो शिर्क तुमको करो बोल रही, फला तुतीउहुमा, उन दोनों की बात मत सुनो माँ बाप की। किस सूरत में, किस सूरत में, जब वो शिर्क का हुक्म दे तो वो शिर्क की बात तुम नहीं मानो, इलैया मर्जिउकुम, तुम सबका लौटना मेरी ही तरफ है, इलैया मर्जिउकुम फअनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तालमून, और फिर हर चीज का जो तुम करते थे तुम्हें अल्लाह खबरदार करेगा। और अल्लाह ताला खुशखबरी देते हैं सहाबी को कि वल्लज़ीना आमनू, जो लोग भी ईमान लाए, वअमिलुस्सालिहात, और आमाले सालेह किए, लनुदखिलन्नहुम फिस्सालिहीन, हम जरूर उन्हें नेक बंदों में शुमार कर लेंगे। सुभान अल्लाह। वो माँ जब ये, यानी सही मुस्लिम की, सही जामे तिर्मिजी की यह हदीस है मेरी बहनों, कि जिसमें ये बतलाया गया कि साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु के मुसलमान होने पर उनकी वालिदा ने कहा, मैं खाऊंगी नहीं, पीऊंगी नहीं, यहां तक कि मुझे मौत आ जाए, और वो मौत का जिम्मेदार तू होगा बोले आई साद, या मोहम्मद के दीन का, उनकी नबूवत का, मोहम्मद का इनकार कर दे, तो फरते मोहब्बत में अब बेचैन तो हैं, क्या करते हैं साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु, सही मुस्लिम की हदीस आती है कि जाकर उनका मुंह खोल के जबरदस्ती खिलाते उनको, माँ को जबरदस्ती मुंह में डालते, जबरदस्ती मुंह खोल के उनको खिलाते, और परेशान रहते अब क्या करना, यानी मतलब है कि माँ बाप की सुनना या क्या क्या करूं मैं। तो उनकी उनकी तसल्ली के लिए आयत नाजिल होती है, अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक तुमको वालिदैन के साथ नेक सलूक करना है, लेकिन अगर वो अल्लाह के साथ शरीक करने के लिए कह रहे हैं तो उनकी न मानना। सुभान अल्लाह। तो मेरी बहनों, आज मुझे, आपको, हम सबको ये नसीहत मिल गई उस सहाबी के इस अमल से, उनके बर्दाश्त करने की वजह से, उनके माँ की मोहब्बत के ऊपर, यानी गालिब अल्लाह और इस्लाम की मोहब्बत को लाने से, आज हमें ये मिला है दर्स कि हम अपने माँ बाप की बेशक फरमाबरदारी करें, लेकिन अगर वो गुनाह के लिए कहें, अगर वो शिर्क के लिए कहें, तो फला तुतीउहुमा, उनकी फरमाबरदारी उस वक्त में नहीं करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बात हमें इस सहाबी के अमल से मालूम भी। आगे मेरी बहनों, साद बिन अबी वक्कास के बारे में आता है कि वो उन सहाबा में शामिल थे जिन्होंने दरख्तों के पत्ते खाकर भी जिहाद किया। बुखारी की हदीस आती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साद बिन अबी वक्कास जाते हैं गजवे में, और एक गजवे में ऐसी भी नौबत आ गई थी कि खाने पीने के लिए कुछ नहीं था, और हम दरख्तों के पत्ते खाने पर मजबूर हो गए थे, कोई चीज हमारे पास नहीं थी, और जब हम रफे हाजत के लिए जाते तो बकरी या ऊंट की लेत की तरह सख्त हमारा फुदला होता, बोले रफे हाजत करते तो बकरी या ऊंट की लेत की तरह सख्त होती रफे हाजत, बोले तो इस कदर मुसीबतें उठाई, जिस्मानी मुसीबतें उठाई, रूहानी अजियतें उठाई, और तकलीफों पर तकलीफें उठाई, मोहब्बत से आजमाए गए, जज्बात से आजमाए गए, है ना, ये माँ के मामले में तो मोहब्बत और जज्बात है, मोहब्बत और जज्बात से आजमाए गए,
और एक गजबे में ऐसी नौबत आई कि मतलब सहाबा के पास, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ भी नहीं था खाने के लिए, तो दरख्तों के पत्ते चबाए, और भूखे रहने की वजह से यानी रफे हाजत नहीं कर सकते थे, वो वाला हाल हो गया था, अल्लाहु मुस्तआन। तो इतनी सख्तियां मुसीबतें उठाई मेरी बहनों, हम अपना जायजा लेकर देखें कि मैं और आप क्या कर रही हैं इस्लाम के लिए। एक मरतबा तो ऐसा हुआ था, मुस्लिम की हदीस है कि आयशा जनाना फरमाती है, एक रात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख खुल गई और नींद उचाट हो गई। उस वक्त क्या था, मदीने में इंतहाई पुरखतर हालात थे, यानी कभी भी कुछ भी हमला हो सकता है, तो वो सहाबा रातों को जाग जाग कर पहरे देते थे। और एक वक्त ऐसा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि आप जागे हुए जागे हुए, इसके बाद अब ऐसा हाल हो रहा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि काश के मैं थोड़ी देर के लिए आराम करूं, कोई पहरा दे सके। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान करते हैं, कहते हैं सिर्फ अपनी जुबान से, काश मेरे असहाब में से कोई नेक बख्त आज मेरी रात हिफाजत करता। कहते हैं ऐसे, मतलब तकलीफ होती रहती आपको जो है ना, नींद बहुत शदीद आती रहती लेकिन आप सो नहीं पाते क्योंकि पुर खतर हालात थे। तो कहते हैं कि काश आज मेरी रात हिफाजत के लिए कोई तायुन होता, यहाँ पर कोई नेक बख्त आ जाता। तो आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती है, सही मुस्लिम की हदीस है, आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती है, इतने में हमें हथियारों की आवाज सुनाई दी। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कौन है, तो आवाज आई साद बिन अबी वक़ास। साद साद हुई या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहरा देने के लिए हाजिर हुआ हूँ। तो आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती है, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो गए, हत्ता कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खर्राटों की आवाज सुनी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कुर्बान जाए ऐसे सहाबा पर जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आराम का बाइस बने, कुर्बान जाए ऐसे सहाबा की सीरत पर, इनकी कोशिशों पर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए राहत का सबब बनी। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला कितना खुश हुआ होगा उन सहाबा से ना मेरी बहनों। और माल गनीमत के हलाल होने के बारे में भी साद बिन अबी वक्कास के ताल्लुक से ये आयत आती है सूरह अनफाल की। देखिए कितनी आयतें इन लोगों के जिम्मन में नाजिल हुई ना, सूरह अनफाल की जो आयत आई ना कि मतलब मोमिनीन के लिए हलाल हो गया है माल फै, यानी माल गनीमत हलाल होने के लिए जो आयत नाजिल हुई थी वो साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में ही नाजिल हुई थी। मसनद अहमद की हदीस है कि गजवा बदर में साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु खुद कहते हैं कि गजवा बदर में मेरा भाई उमैर उमैर बिन अबी वक्कास शहीद हो गया, और मैंने मुशरिकीन के नाम गिरामी जंगजू सईद बिन आस को कत्ल किया, और उसकी तलवार जिसे जुल कतीफा कहा जाता था, बहुत मशहूर तलवार थी उसकी, उसकी तलवार भी जबरदस्त थी और वो भी काफी जंगजू था। जब साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसको कत्ल किया और वो तलवार अपने कब्जे में ले ली और भागे भागे दौड़े दौड़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मैंने सईद बिन आस को कत्ल कर दिया और ये तलवार मैं उसके पास से ले लिया बोले। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ साद जाओ और जहां से तलवार लिए थे वहीं रख दो। यानी यानी माने माली गनीमत ये जो आता है ना, मतलब जंग के बाद, वो अभी हमारा हक नहीं है, यानी अल्लाह का हुक्म अभी नहीं आया ऐसे। तो साद रज़िन कहते हैं, आप खुद फरमाते हैं कि मैं ये हुक्म सुनकर वापस तो गया लेकिन मुझे अपने भाई की शहादत और तलवार की वापसी का इतना रंज हुआ कि अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, मुझे बहुत महबूब थी वो तलवार, बहुत पसंद थी, और भाई की शहादत एक तरफ हो गई और वो तलवार भी नहीं मिली, जो जंगजू को कत्ल करने के बावजूद भी नहीं मिली, और मतलब उदास हो गए इतना। मतलब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कुछ नहीं बोले, पलट के जाके तलवार रख दी, लेकिन दिल में जो गम था, सुभान अल्लाह, सहाबा वो लोग थे मेरी बहनों जिनके दिल के गम का इजाला अल्लाह ताला ने आसमानों से किया। सुभान अल्लाह, सातों आसमान पर बैठे रब ने जो अर्श करीम का मालिक है, उस अर्श का मालिक है वो रब क्या करता है मेरी बहनों, सुभान अल्लाह, साद बिन अबी वक्कास के इस मगमूम दिल को खुशी में बदल देते हैं अल्लाह ताला। कुरान की आयतें नाजिल होती हैं, तलवार रखने के बाद वो जिस जगह पे रखना था वहां रख दिए, रख के पलटे हैं, दिल में गम है, तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला सूरह अनफाल की आयतें नाजिल करते हैं। साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मुस्लिम अहमद की हदीस है, मसनद अहमद की हदीस है, कहते हैं कि मैं तलवार रखने के बाद चंद कदम ही बढ़ा था कि सूरह अनफाल की आयतें नाजिल हुई जिसमें माल गनीमत के हलाल होने का हुक्म दे दिया गया था। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरी आवाज लगाते हैं, साद आओ, जाओ जाकर वो तलवार ले लो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मेरी बहनों,
वो मगमूम दिलों का हाल जानने वाला रब कैसे उनके लिए फैसले किए, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ऐसी कई वाकयात हमें तारीख में मिलती हैं। एक मरतबा तो ऐसा हुआ मेरी बहनों, गजवे उहद में, बुखारी की हदीस है, ये भी बुखारी की हदीस है, सईद बिन मुसय्यब रदी अल्लाह से रिवायत करदा हदीस है कि मैंने साद बिन अबी वकास को कहते सुना कि उहद के रोज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सारे तीर मेरे सामने फैला दिए और कहने लगे, साथ तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान, तीर चलाओ, खूब तीर चलाओ, इर्मी या साथ फिदा का अबी व उम्मी। सुबहान अल्लाह, कौन कह रहे हैं, कौन कह रहे हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जुबान मुबारक से कह रहे हैं, इर्मी या साथ, तीर चलाओ ऐ साथ, फिदा का अबी व उम्मी, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान। सुबहान अल्लाह, ये वो जलील कद्र सहाबी है मेरी बहनों, साद बिन अबी वकास। और साद बिन अबी वकास के मुशरिक भाई उतबा बिन अबी वकास थे, जो गजवे उहद में, उतबा बिन अबी वकास था जो कि गजवे उहद में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसने पत्थर फेंका। देखिए, एक ही भाई है, साद बिन अबी वकास है, उनको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, ऐ साद तीर चलाओ। और आयतें नाजिल हो रही है कुरान की, सुबहान अल्लाह, कहाँ से, अर्श से, अर्श से आयतें नाजिल हो रही है साद रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए। और दूसरी तरफ सगा भाई है, सगा भाई उतबा, सगा भाई, ये साद बिन अबी वकास है, वो उतबा बिन अबी वकास, और उसकी बदबख्ती देखिए, वो कमबख्त क्या करता है, पत्थर फेंक कर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारता है, गज़वे उहद की बात है। तो तारीख में आता है कि आप पहलू के बल गिर गए, जिसकी वजह से आपका निचला दाएं जानिब का दांत मुबारक शहीद हो गया और निचले होंठ मुबारक भी जख्मी हो गया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस शख्स पर अल्लाह का गजब हो जिसने उसके रसूल का चेहरा खून आलूद कर दिया। जब ये हाल देखते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो मेरी बहनों तारीख में आता है कि साद बिन अबी वकास ढूंढते हुए अपने भाई को ढूंढने लगते हैं उसको कत्ल करने के लिए। साद बिन अबी वकास अपने भाई को उतबा को कत्ल करना चाहते थे, लेकिन जब ढूंढते हुए जाते हैं उसको कत्ल करने के लिए, देखते हैं कि हातिब बिन अबी बलआ ने उसे पहले ही कत्ल कर दिया था रदी अल्लाह ने। तो जब दूसरे सहाबे कत्ल कर देते हैं तो चैन में मतलब इत्मीनान में आते हैं कि हाँ, गुस्ताख रसूल वो अपने अंजाम को पहुंचा, रसूल को तकलीफ देने वाला अपने अंजाम को पहुंचा। तो ये है मेरी बहन हुब्बे रसूल, ये है मेरी बहन हुब्बे रसूल। हुब्बे रसूल ये नहीं कि इंसान नारे लगाते फिरे, हुब्बे रसूल ये नहीं कि झंडियां लगाए, हुब्बे रसूल ये नहीं कि रोडों पर खाना खिलाए, तमाशे करे, डीजे लगाए, हुब्बे रसूल ये नहीं, ये ठकोसले हैं, ये फरेब है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, ये धोखा है। ये मोहब्बत में क्या खीरपुरियां खाते बैठेंगे और ये समझेंगे कि ये मोहब्बत है, मोहब्बत में अच्छे अच्छे पकवान करके खा के बैठेंगे, बल्कि हमारा मोहब्बत है इसीलिए हम कर रहे हैं, हराम। देख लीजिए सहाबा कराम का क्या मामला था, कैसे मुसीबतें उन्होंने उठाई, कैसे तकलीफें उठाई, कैसे अदवार से गुजरे, लेकिन दीन हक पर जमे रहे, उन्होंने हक अदा किया मोहब्बत रसूल का। मेरी बहनों, ये सहाबी ऐसे थे, साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह अन्हु, उन्होंने जिब्रील अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम को अपनी आंखों से देखा। ये भी मुस्लिम की हदीस आती है कि साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह अन्हु खुद कहते हैं कि मैंने अहद के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं और बाएं जानिब दो सफेद कपड़ों में मुलव्विस लोगों को लड़ते हुए देखा, उससे पहले मैंने कभी उन आदमियों को नहीं देखा था। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे कि मतलब अल्लाह के रसूल कौन थे वो दोनों आपके बिल्कुल बाजू बाजू रहकर लड़ रहे थे, तो कहने लगे जिब्रील और मिकाइल थे अलैहिम सलाम। सुभान अल्लाह। और एक वक्त तो ऐसा भी आता है मेरी बहनों, साद बिन अबी वकास के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा इस्तजिब ली सादिन इदा दाक, अल्लाह साद की दुआ, जब भी वो दुआ करे उसकी दुआ को सुन ले। सुभान अल्लाह, क्या प्यारे सहाबी, सुभान अल्लाह, साद बिन अबी वकास के, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ की कि ए अल्लाह साद जब भी दुआ करे तो इसकी दुआ को कबूल कर ले। तिर्मिजी की हदीस है ये। तो कई मरतबा ऐसा हुआ, यानी इब्ने जौजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मरतबा ऐसा हुआ था साद रज़ी की जिंदगी में कि वो उन्होंने दुआ मांगी कि अल्लाह अभी मेरी औलाद छोटी है, बलोगत तक मेरी मौत को मौखर कर दे, बहुत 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 ज्यादा बीमार पड़ गए थे, लोग समझे मैं मर जाएंगे, अभी मर जाएंगे, लेकिन वो दुआ करते हैं अल्लाह अल्लाह ये बच्चा बड़ा होने तक मुझे जिंदगी दे दे, तो अल्लाह ताला जिंदगी दे देता है उनको, सुबहान अल्लाह। और एक मरतबा भी ऐसा होता है कि साद बिन अबी वकास की मौजूदगी में कोई मुनाफिक क्या करता, अली रज़ी अन्हु को, तलहा रज़ी अन्हु को, जुबैर रज़ी अन्हु को बुरा भला बोलते रहता, मुनाफिक रहता वो,
ये तीन सहाबा के बारे में बुरा भला कहता, तो साद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते कि बदबख्त खामोश हो जा, खामोश हो जा, ये भी सही हदीस है तिबरानी की, कहते हैं बदबख्त खामोश हो जा, अगर तू खामोश नहीं रहा, इनके बारे में बुरा भला करा कहा ये सहाबी के बारे में, तो मैं तुझे बद्दुआ दे दूंगा, वरना मैं खामोश हो जा, वरना मैं तुम्हारे लिए अल्लाह अज़्ज़ल से बदुआ करूंगा। तो आदमी कहने लगा अच्छा ऐसे डरा रहा है जैसे कि तू नबी है, बोले ऐसे डरा रहा है जैसे कि तू नबी है। तो साद रज़ा ने फरमाया नहीं सुने, नहीं सुन रहा ना, तो साद रज़ा ने फरमाया ऐ अल्लाह अगर ये आदमी ऐसे लोगों को गाली दे रहा है जो तुझसे अपने अमाल का बदला पा चुके, जैसे भी पा चुके, तो आज ही इसको सजा दे दे, आज ही इसको सजा दे दे। तो उसी वक्त, यानी ऐसे कहते हैं अपनी जुबान से साद रज़ा, उसी वक्त एक ऊंची कोहान वाली ऊंटनी दौड़ते हुए आती है और लोगों के दरमियान में से रास्ता बनाते हुए आके उसको, उस शख्स को उचक ले जाती है। वो बद्दुआ के अल्फाज कह देते हैं और वहां से हट जाते हैं। तो लोग उनके पीछे दौड़ दौड़ के आते, कहते हैं साथ साथ सुनो, अल्लाह ने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली, और वो बदबख्त मारा गया जो साहबा को बुरा कह रहा था। तो मेरी बहनों, साद बिन अबी वक्कास का ये मामला भी था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता था और वो अल्लाह से मोहब्बत करते थे, साद बिन अबी वक्कास। हदीस आती है कि आयशा रदिल्लाना फरमाते हैं कि अच्छा ये आयशा कौन है, ये आयशा बिनते साद रदिल्लाना है, यानी साद रजन की बेटी। कहती हैं कि एक रिवायत उनसे आती है और ये बाजार की हदीस है और हसन है, वो कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खाना रखा गया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई या अल्लाह इस खाने के लिए ऐसा आदमी भेज दे जो तुझसे मोहब्बत करता है, तू उससे मोहब्बत करता है, और इतने में साद रजन आ गए। तो सुभान अल्लाह, ऐसी कई मरतबा यानी ऐसी बशारतें मिली साद रज़िलान को। और जब मुशरिकी ने मक्का ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मुतालिबा किया कि ए अल्लाह के रसूल, ये आपके साथ मजलिस में जो बैठ रहे ना आपके अतराफ में, उनको उठा दो तो हम आएंगे, ये मुस्लिम की हदीस है, मुस्लिम की हदीस। इसमें आता है कि जब साद रज़िलान ही कहते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 6 आदमी थे, मुशरिकों ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा उन लोगों को अपनी मस्जिद से उठा दें कहीं कि हमारे खिलाफ बोलने की जुरात ना करने लगे। तो उस वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं था, अब्दुल्ला बिन मसूद थे, कबीले हुजैल का एक शख्स था, बिलाल थे, और भी 2 आदमी थे बोले। और इस पर अल्लाह ताला ने जो चाहा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में डाला। यानी आप सोच में पड़ गए, अरे ये लोग मुझसे बात नहीं कर रहे, ये लोग बैठे हुए हैं, तो क्या बोलूं, इनको उठा दूं या क्या करूं, सोचते रहते अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वही आती है, वही आती है, ये आयत नाजिल होती जो मैंने अभी आपके सामने पढ़ी ना आयत, कौन सी आयत, सूरतुल अनआम की आयत नंबर 52 जो मैंने आपके सामने तिलावत की, उसका तर्जुमा क्या हो, जो लोग अपने रब को सुबह और शाम पुकारते हैं और अपने रब की रजा चाहते हैं, इन्हें अपनी मजलिस से तुम मत हटाओ। अल्लाह अकबर, मेरी बहनों, आसमानों से अल्लाह ने दलील दी इन सहाबा के लिए कि ये वो सहाबा है जो सुबह शाम अपने रब को पुकारते हैं और अपने रब की रजा के तलब में है। तो कहते हैं ए मोहम्मद, इन लोगों को तुम अपने पास से नहीं हटाना। तो ये आयतें, आयत नंबर 52 अनआम की नाजिल हुई किसके जिम्मन में, साद बिन वखास भी उसमें शामिल थे, सुभान अल्लाह। मेरी बहनों, साद बिन वखास जन्नत की बशारत पाने वाले 10 जलील कद्र सहाबा में से भी थे, अशरे मुबशरा में से, और उमर रज़ी ने अपनी शहादत से पहले जिन जिन लोगों के नाम लिए थे खिलाफत के लिए, उसमें साद बिन अबी वक़ास रज़ी का भी नाम था। और साद बिन अबी वक़ास रज़ी वो शख्सियत हैं जिन्होंने मनसब खिलाफत के लिए बरज़ा व रग़बत अपना दस्तबरदारी कर ली, कहा कि मैं खलीफा नहीं बनूंगा, आप मेरे बाद उस्मान गनी को बना दे। उमर रज़ी के बाद उस्मान गनी का नाम तजवीज़ कर लिया और अपने आप को पीछे हटा लिया। तो सुभान अल्लाह, रदी अल्लाहु अन्हुम व रदु अन, रदी अल्लाहु अन्हुम व रदु अन, अल्लाह उनसे राजी हुआ, वो अल्लाह से राजी हुए। ये प्यारे नफूस थे मेरी बहनों, इनका तस्करा जितना भी करे कम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इस प्यारे तस्करे को जो हम कर रहे हैं बहुत ज्यादा बहनों तक अल्लाह ताला इसको पहुंचाए, ताकि उनकी जिंदगियों में चेंजेस आए और वो अल्लाह वालियां हो जाएं, ताकि हम अल्लाह ताला की इस जमीन को नेक लोगों से भरने का जरिया बने इंशाल्लाह, ताकि अल्लाह ताला के गजब से हम महफूज रहें। अल्लाह मुस्तआन, अल्लाह हमारी मदद करे, अल्लाह ताला कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए, और जो हमारी प्यारी बहनें इस लिंक को पहुंचाती हैं, आगे आगे तक पहुंचाती हैं, और इन दुरुस्त को आगे आगे तक पहुंचा रही हैं, अल्लाह ताला उनके इस अमल
کو قبول کرے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھول دے، ان کے لیے ان کے کام میں آسانی کرے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بہنیں ہمارے ان دروس کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے باعث خیر و برکت اس کو بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ان کی ہماری ہم تمام کی کوششوں کو قبول کرے، اور کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم بارک لی ولکم، آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.